पर से आवाज आई और पान वाले से पान ले लो, कथा चूना बसा जिगर में, न पैसे हो तो उधार ले। कोठे पर से चलो तो कोठे पर से आवाज आई कि हार वाले से हार ले लो। कोठे पर से आवाज आई कि हार वाले से हार ले लो। और बेले की खुशबू बसी जिगर में, ना पैसा हो उधार ले लो। तुम्हारे चमन के अंदर वस्ताद तुम्हारे चमन के अंदर और रजब किस्म की बहार देखी। देखा होगा कहीं पे तबला, कहीं सरंगी, कहीं पे बजते सितार। तुम्हारे चमन में मैंने अजब किस्म की बहार देखा। देखा है मेरी जान। तो तुम्हारे चमन में मैंने अजब किस्म की बहार देखा। और कहीं पे नींबू, कहीं नारंगी, कहीं पे लटके अनार देखा। तेरी चिलम में और किसी ने मास्टर तो नहीं अब तो हुलरी का है पर रे तो गिट्टक पहुंच गवा सहाय कहे वाला तुम करियो नहीं हाथों तक नहीं लागे हुलरी इतनी जोर पर हम मालूम दे दे कोई तुमका हम कहीं गिट्टक को लिए होती हो। अरे गंजेड़ी तेरी चिलम में और किसी ने गिट्टक जमाया होगा, लगा के लाशा पकड़ न तो बचाया होगा। आगे नेता ये फिर 10 रुपया दिया है, 5-5 स्पेशल। कहा तो प्यार लपक चपक हो। जब प्यार हुई वही तो लड़ाई झगड़ा चल रहा जब प्यार हुई तो बहन तो हुई पहले। तो कानपुर की पिनाए के लुरकी मेरी हव कानपुर की पिनाए के लुरकी ई बुढ़ऊ बाबा ने तुमको लुभाया होगा। कानपुर की पिनाए के लुरकी ई बुढ़ऊ बाबा ने तुमको लुभाया होगा। और तुम्हारी सड़क है ऊंची नीची, बुढ़ऊ बाबा ने जुल्म बनाया। राम करे तुम हो जाओ गधा, बक मर गया गधा। तो खुदे के दही गधा हम जौन कहबे तो नहीं कहियो तुम, जौन हम तुम कहियो तो हम जौन तुम कहियो तो हम कह दिया। और बताओ जौन हम कहिबा तो कहियो। हाँ कहबे गदही गदही गधा, कुतिया, कुतवा, बिलैया, बिलौटा, बनमुर्गी, बनमुर्गा, सुरगुटिया, सुरकुट्टा, गरगरिया, गरगरौआ, हथनी, हाथी, उटनी, कुतना। रहीम तुमरे मर गया। हम रहा ऊपर नीचे तुम्हान रही हो। लोखरी, लोखरा, बिलैया, मर गया बिलौटा, दुल्हीन। कहो दुल्हा, कहो बना दुल्हा, कहो दुल्हा। करे तुम हो जाओ गधा ओ घूरन पर हाथ चरा की हो। और जब चुतरे पर तू डंडा ला गई तो करो।
तुम्हारे खाले का दिया कर रहा है पहुड़े। देखी थी रहे ऊपर से तो कितनी हसीन है और नीचे तो देखा तो बिगड़ी मशीन है। राम करई तू हो जाए कुतिया, अरे कार्तिक मैया मिला करो। अब गांव के दक्षिणे लगी है चरही, नौ नौ बिल्ला खड़ा करो गांव के। कुतिया बता। अच्छा रुको, जौन तुम्हार हिसाब हमरे ती बाकी है वो आज हिसाब तुम ले लो। कैसे दे कैसे पहुड़ के ले लियो तो बहुत बढ़िया रही। नहीं खड़े खड़े नहीं बनी का। खड़े खड़े नहीं बनी तो बैठ के दे दो। बैठ का पहुड़न पहुड़े जैसे तुम पहुड़ जाओ पेड़कैया, और जो जैसे फुटकर पैसा है सब तुम्हारे गुच्ची भर दी हम। ये का मतलब हम पेटकैया लेट गई और फुट्टा पैसा सब हमने गोलक में डाल दिया। और जैसे दुई का सिक्का है और गोलक के असुरा छाट है, तब तो हपत मरी। हाँ तब बैठ गई। चलो कोई बन तब पहुड़ जा। लागत काम हो जाए दो। चित्त पहुड़ो। यू काया कोई पार हो जाओ। चलो सही, अरे ऐसे नहीं हो, चलो ऐसे सीधे पहुड़ो। इतना ना रह जाए। ऐसे और बहुत दिनों से मिले हो साजन, अब तुम्हारा हिसाब कर दूं। बहुत दिनों से मिले हो साजन, अब तुम्हारा हिसाब कर दूं। लगा के तकिया बिस्तर तुम्हारे। अरे ये हिसाब रहा कि पेशाब रहा है। कुछ साला गरम नमकीन लागत रहे। आज बताई हमका लागत सकपहिता भात खाए कहीं का रे। चनक दाल खाए है ना, वह तो साला बड़ा नमकीन लागत रहे हैं। का करी भैया कहीं तो है तुम रो के नहीं पई हो। 2-3 घंटे अंदर ले ले गए। चलो बात नहीं है, अपना हिसाब ले जाओ। हमरो दे दियो। ले आओ। तुम कैसे ले आओ? कैसे हम करमटिया पहुड़ो। पहुड़ब नहीं, हम ऐसे ले ली भाई हाथे में। यहाँ अंजूर तो बहुत दिनों के बाद मिली हो गोरी, आओ तुम्हारा हिसाब कर दूं। बहुत दिनों के बाद मिली हो गोरी, आओ तुम्हारा हिसाब कर दूं। बिछा के बिस्तर लगा के तकिया, तबीयत तुम्हारी। बस भैया बस धरी पायन। हाँ अब तुम जानते हो मैं क्या करने आई हूँ। क्या कर रही हो? मैं यहाँ गाना गाने आई।